नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद है आप सभी खैर व आफियत से होंगे। खुशामदीद है आपका यूट्यूब चैनल तिब बाय अज़हर में। नाज़रीन, आज मौजू है, आज ज़िक्र करेंगे एक ऐसे नेमत का जो हमें हमारे घर में मौजूद है, लेकिन हम उसके बेशकीमती फ़ायदे से, हम उसके फ़वाइद से नावाकिफ़ हैं। जी, हमें कहीं दूर नहीं जाना है, ना हमें कहीं ख़ास करके ख़रीदना है। हमारे घर में ही हमारे घर में ही शिफा खाना मौजूद है, यानी बावर्ची खाना। जी, आइए उस बावर्ची खाने से वो चीज़ लाने से पहले, उसका ज़िक्र करने से पहले, उसके फ़ायदे बताने से पहले नाज़रीन आपसे गुजारिश है कि आप हमारा चैनल तिब बाय अज़हर को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपनी बेशकीमती राय हम तक ज़रूर पहुँचाएँ। जी, वो चीज़ है लौंग। जी, लौंग के इतने फ़ायदे हैं कि नाज़रीन आप जान के ही दंग रह जाएंगे। ये लौंग हमारे हैज़े में बहुत फ़ायदा है। कालरा, जिसे कालरा बोलते हैं, हमारे हैज़े, जब हैज़े की बीमारी इस तरह की होती है, उसमें बहुत ही मुफीद है। 5 या 6 लौंग 4 लीटर पानी में उस वक्त तक उबाला जाए जब तक पानी आधा रह जाए। फिर आप उस पानी को अपने पीने में इस्तेमाल करिए। इससे इंशाअल्लाह हैज़े में शिफा मिलेगी, हैज़े से छुटकारा पा सकते हैं आप। और बहुत ही तकलीफ़ दे जो बीमारी होती है वो होती है गैस। गैस एक ऐसी मुश्किल का सामना करने में मजबूर कर देती है कि गैस अगर कहीं रुक जाए, कहीं गैस, तो हमारे कभी अटैक का भी ख़तरा बना रहता है, कभी सर में दर्द, इस तरह की तमाम परेशानियों से हमें दिक्कत का सामना करना पड़ता है। लौंग से निकलने वाला तेल भी लौंग की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं, कतरों या बूंदों की शक्ल में। जी, मैदे में जो रिया रुकी रहती है और पूरे जिस्म में रिया गर्दिश करती रहती है, जिसकी वजह से सर में दर्द, बदन में दर्द, हत्ता कि ये रुकी हुई रिया कोई भी शक्ल इख्तियार कर सकती है, जैसे कि अटैक है, कमर में दर्द है, कहीं जोड़ों में दर्द है, कहीं सर में दर्द है। इस तरह की तमाम दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। मैदे से रिया को खारिज करने में ये लौंग बहुत ही मददगार हैं। नाज़रीन, सर में दर्द अक्सर किसी फ़िक्र से, किसी तरह से, सर्दी गर्मी से हमारे सर में दर्द, इसके लिए लौंग का लेप लगाएं। कैसे? लौंग को बारीक पीस के उसका पेस्ट बना के उस पेस्ट में दूध और नमक को माथे पे लगाने से सर दर्द दूर हो जाएगा। जी नाज़रीन, खांसी में तो लौंग सभी जानते हैं कि बहुत मुफीद है। लौंग के तेल में लहसुन 4-5 जवों को पीस के उसमें शहद मिलाकर खाने से खांसी से भी छुटकारा पाएंगे इंशाल्लाह। जी, खांसी में ये लौंग बहुत फ़ायदेमंद है। दांत के दर्द में भी बहुत फ़ायदेमंद है लौंग। हमारे मुंह और ख़ासकर दांतों के जरासीम को ये चुटकियों में सफाया करती है। लौंग का तेल दांतों के दर्द में फौरी फ़ायदा करता है। नाज़रीन, अक्सर बुखार में हमारे मुंह का जायका बदल जाता है। इससे लौंग हमारे लिए बहुत मदद करती है, बहुत मददगार है। हमारे मुंह के जायके को भी सही करती है। ख़ासकर बुखार में जब हमारे मुंह का जायका ख़राब हो, उस वक्त ये लौंग मुंह के जायके को बदल देती है और सर दर्द, खांसी, कफ, बलगम जैसे इन सब से छुटकारा पाने के लिए और बलगम के लिए भी बहुत मुफीद है ये। नाज़रीन, जो खाने में हम नमक इस्तेमाल करते हैं, बल्कि पाउडर नहीं, खड़ा नमक, आप उसको बारीक टुकड़ों में
बारीक टुकड़ा कर लें, जिसे कहते हैं, आप जिसे कुटकुटा लें। इस तरीके से आप करके कुटा हुआ नमक पाउडर नहीं और लौंग को साथ में चबाया जाए, यानी कि नमक का बारीक टुकड़ा और लौंग साथ में चबाया जाए तो बलगम से निजात दिलाने के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। जी, कान में दर्द, कान के दर्द में भी बहुत मुफीद है। तिल के तेल में लौंग डाल के गरम करें और हल्के नीम गरम तेल के 2-3 कतरे कान के दर्द में आराम मिलेगी। आप उसमें हल्का सा गरम करके जितना आप बर्दाश्त कर सकते हैं 2-3 कतरों को डालें, इंशाल्लाह कान के दर्द में आपको राहत मिलेगी, आराम मिलेगी। गला, जैसे कि गला बैठ जाना, आवाज़ भारी हो जाना, इस तरह से लौंग हमारे लिए बहुत मददगार साबित होती है। गले में सूजन, आवाज़ में भारीपन, गला बैठ जाना, लौंग चूसने से इन सब तकलीफ़ों में आराम मिलेगी। जी, उल्टी में भी लौंग हमारे लिए बहुत मुफीद है। लौंग का पाउडर और शहद चाटने से उल्टी रुक जाती है। नाज़रीन, पान के बारे में तो खैर हम सभी जानते हैं कि पान बिना लौंग के तो मज़ा ही नहीं रहता है। पान और सुपारी में लौंग इस्तेमाल होती है, पान का जायका ही बदल देती है। नाज़रीन, ये हमारे खाने को जायकेमंद बनाने के लिए ही नहीं बल्कि बहुत से फ़ायदे हैं इस लौंग में। लौंग खाने से हमारे अंदर दाखिल होने वाले जरासीम का ये ख़ात्मा करती है। जी नाज़रीन, हमारे चैनल की ख़ास बात इंशाल्लाह ये रहेगी, आपको ऐसी चीज़ हमारे चैनल पर बताई जाएगी, कोई ऐसी जड़ी बूटी या ऐसा फल जो आपको बआसानी दस्तयाब हो। ये नहीं कि आपको कहीं दूर से मंगवाना हो, दयावान जंगल से या किसी पहाड़ से, ऐसा नहीं। इंशाल्लाह ऐसा ही बताया जाएगा जो आपको बआसानी दस्तयाब हो। जी नाज़रीन, अगर पसंद आई हो तो आपसे गुजारिश है कि हमारा चैनल तिब बाय अज़हर को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्त अजीज़ वक़ारिब को शेयर करना न भूलें। मिलते हैं इंशाल्लाह अगली वीडियो में, तब तक के लिए आपका मेज़बान मोहम्मद अज़हर आपसे इजाज़त चाहता है। अल्लाह हाफ़िज़।